क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है कि आपको खांसी है, आपने कफ सिरप लिया परंतु ये ठीक नहीं हुआ। फिर आपने एक और कफ सिरप इस्तेमाल किया परंतु इस बार आपने अपने आप को बहुत सुस्त महसूस किया कि आप पूरे दिन कुछ काम नहीं कर पाए। अगर यह सब आपको या आपके बच्चों को हुआ है तो यह बिल्कुल नॉर्मल है। बाजार में बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो खांसी को दूर करने का कार्य करते हैं, परंतु इनमें से कई प्रोडक्ट आंशिक रूप से प्रभावी है क्योंकि इनमें एंटीहिस्टामाइन नाम का ड्रग है जिसके इफेक्ट की वजह से आप बहुत सुस्त महसूस करते हैं और कई बार आपको घबराहट महसूस होती है। इन सब के बाद ऐसी 1000 करोड़ मूल्य से ज्यादा की ऐसी अधूरी दवाइयां खरीदी जाती हैं। खांसी को समझने के लिए एलर्जी को समझना जरूरी है। जब हमारे शरीर में बाहर से डस्ट, कीटाणु या कोई अन्य बाहरी पदार्थ अटैक करते हैं तब एलर्जी होती है। जब एलर्जी होती है तब हमारे शरीर के मस्ट सेल्स फूटते हैं और हिस्टामाइन रिलीज करते हैं। जब हिस्टामाइन रिलीज होते हैं तब हमें जलन, चिड़चिड़ापन, नाक में पानी आना जैसी अन्य समस्याएं होती हैं। सामान्य दबाव में ऐसा कोई ड्रग मौजूद नहीं है जो मस्ट सेल्स को फूटने से रोके। उनमें सामान्यतः एंटीहिस्टामाइन होता है जो पहले से मौजूद हिस्टामाइन को समाप्त करता है, जिससे प्रभाव तो संतोषजनक होता है परंतु मस्ट सेल्स को रोकने में यह असक्षम है। तो क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे खांसी के दौरान मस्ट सेल्स को हम फूटने से रोके? ओके लाइफ केयर ने आयुर्वेद की बुद्धिमत्ता का उपयोग आधुनिक विज्ञान के फॉर्मुलेशन के साथ करके एक बेहतरीन एवं प्रभावशाली इलाज ढूंढ निकाला है जो आप और आपका परिवार समय समय पर महसूस करता है। पेश करते हैं ओके लाइफ केयर कफ फाइटर हर्बल फॉर्मूला, एक ऐसा प्रोडक्ट जो कि 100% नेचुरल एक्टिव द्वारा सामान्य खांसी के लिए बनाया गया है। यह प्रोडक्ट 3 तरीके की खांसी का इलाज करता है। एलर्जी से होने वाली सूखी खांसी, छाती में संक्रमण के साथ होने वाली गीली खांसी, छाती में एलर्जी की वजह से होने वाली खांसी। ओके लाइफ केयर कफ फाइटर कफ रिलीफ हर्बल फॉर्मूला जो कि सावधानी से चुने गए हर्ब द्वारा बनाया गया प्रोडक्ट है जो सदियों से खांसी से लड़ रहा है। इस प्रोडक्ट में मौजूद है मुलेठी, कद्दासिंगी, कंटकरी, तुलसी, जुफा, गुलबनाक्षा, बहेड़ा, सोमलता, नौसादुर, सतपुदीना, बसा, मुनक्का, सौंफ। ओके लाइफ केयर कफ फाइटर हर्बल फॉर्मूला, यह खांसी को सुलाए आपको नहीं।